मैग्नेटिक फील्ड इन लाइन, ये बात तो यहां तक तो बिल्कुल एक्सेप्टेबल है। जब आप भवन का निर्माण करते हैं तब आप क्या कर रहे हो, यू आर फिडलिंग विद द फील्ड, यू आर फिडलिंग विद द इलेक्ट्रिकल फील्ड एंड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड। अच्छा, साइंस सेज दैट एवरी एक्शन हैज अ रिएक्शन, अपोजिट रिएक्शन। सो जब आप एक भवन का निर्माण कर रहे हैं और व्हेन यू आर फिडलिंग विद दोस इलेक्ट्रिकल फील्ड एंड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड, उसका कुछ इंपैक्ट तो आएगा। सो वास्तु इज नथिंग बट एन आर्ट ऑफ मेजरिंग दोस इंपैक्ट ऑन ह्यूमन एनर्जी एक्सिस। जब आप उसी जगह पे कोई भवन का भी निर्माण हो चुका है या कर रहे हैं, तब आप जब इलेक्ट्रिकल फील्ड या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के साथ आप जब जो भी आप घटना घट रही है उसका क्या इंपैक्ट पड़ रहा है ह्यूमन एनर्जी पे, whether it is positive or negative, ये assessment की art का नाम है वास्तु। Let us talk about it. We are not, this is a science, you know, that it is a science of electromagnetic field or electrical field नापने की एक जो theory है and how a human being is affected by that, इसका नाम वास्तु है। Now do we know that, मैं बात कर रहा हूँ जब आप भवन का निर्माण करते हैं तो अच्छा जहाँ electromagnetic field कहाँ होगा, wherever there is electrical field उसमें electromagnetic field होगा। It's part of it. All science students know about it. Electrical field, electro EMF is part of electrical field. अब जब आप कोई भी भवन का निर्माण करते हैं and जब when you are fiddling with electrical field, तो उसकी क्या impact आप पे हो सकती है? उसके measurement के instruments आते हैं. Like I will make an attempt today during the course of the day to measure कि किसी की body पे क्या impact आ रहा है and we will try to define his house without going to his house, because आपकी body energy is equal to your house energy and vice versa. By scanning your body, we know कि आपकी body पे कितना electromagnetic field का impact है, और उसके हिसाब से we can safely, you know, speculate कि इस type का आपका घर होना चाहिए, तो ही ऐसी impact आ सकती है। To me, this is vastu. Vastu is equal to checking of energy around you. जब energy की बात चलेगी, तो दो type की energy की बात पूछनी पड़ेगी। One is cosmic and second is telluric. कॉस्मिक का मतलब है वन व्हिच कम्स फ्रॉम द कॉस्मोस, ब्रह्मांड से आने वाली ऊर्जा, एंड टेल्यूरिक रेफर्स टू अर्थ एनर्जीज, जमीन से आने वाली ऊर्जा। नाउ आपको जानकर आश्चर्य होगा एक्चुअली कि जमीन से आने वाली ऊर्जा कैन बी अगेन डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स, द गुड ऊर्जा एंड द बैड ऊर्जा। द बैड इज कॉल्ड जियोपैथिक स्ट्रेस। नाउ जियोपैथिक इज अ ग्रीक वर्ड, जियो इज इक्वल टू लैंड, पैथोस इज डिजीज। Disease of the land is called geopathic, and since disease of the land generally results into a huge stress, then it is called geopathic stress. We talk about vastu. Vastu are of three types. One is the directional vastu. Directional vastu mein kya aayega ki uttar, conventional people will say ki uttar achha hai, purab achha hai, dakshin theek nahi hai, or you have your kitchen in southeast wagera wagera, master bedroom southwest mein kar diya, नॉर्थ ईस्ट नीचा है, मंदिर कर दिया, तो वास्तु इस सेक तो है बिटन। तो इतनी छोटी सी बात अगर मैं से वास्तु हो जाता तो फिर तो कमाल हो जाता काम, ऐसा नहीं हो सकता। आई एम नॉट सेइंग कि ये वास्तु नहीं है, बट यू मे हैव जस्ट अबाउट बिगन, यू नो, वास्तु हैज मच मच बिगर डेप्थ, यू नो, एंड वी टॉक अबाउट दैट। तो वन इज द डायरेक्शनल वास्तु, द सेकंड इज द स्ट्रक्चरल पार्ट ऑफ वास्तु। स्ट्रक्चरल पार्ट ऑफ वास्तु में क्या आएगा कि साउथ वेस्ट हैज टू बी द हाईएस्ट पॉइंट, structure has to be higher on the south side, there has to be more load on the south west side, north west has to be halka, pani maa laga dijiye, khulla chhod dijiye, that is a structural part of vastu. The third part, which is the energy part of vastu, which people rarely talk about, is what I am talking about right now, ki when you have to measure the kind of stress, is single most reason for more than 65% cancer death around the globe. More than 65%, this is very revealing, huh? Startling में बात कर रहा हूँ आपको मैं। 65% से ज़्यादा लोग who died of cancer, they died not because of tobacco. उन्होंने ज़िंदगी में तमाकू देखा ही नहीं। And yet they died of cancer. और जब आप geopathic stress की sites ढूँढेंगे, आपको पता चलेगा, वहाँ graphic मतलब दिया हुआ है country wise। इस country में, इस city, ऐसे लाइनें चल रही है, इस hospital में इतने लोग मर गए, and you know there was a team there, but Hindustan mein to itne abhi gadget nahi hai. I will show you the gadget, isse pata chal sakta hai ki geopathic stress hai ki nahi hai, but they will show you gadgets ki you can know ki is jagah pe geopathic stress tha ki nahi tha. To 65% se zyada log, so how important it is in life, you know. Know about vastu, we know about geopathic stress. Now what we don't know about is aura, aura, that round all parts.
आभा आभा छोटा आभा बराबर आभा मंडल भी कॉल इट और इट्स कॉल्ड प्रभा मंडल आल्सो नाउ यू नो इट इज नॉट ओनली कि खाली भगवान में ही ऐसा होता है यू एंड आई बोथ हैव ऑरिक फील्ड ये ओरा इट्स इंग्लिश वर्ड इज ए यू आर है ओरा इट इज आभा मंडल और प्रभा मंडल एज वी कॉल इट इन गुजराती एंड हिंदी नाउ व्हाट डज इट मीन द बिगर द आभा मंडल स्ट्रॉन्गर यू आर आपके इर्द गिर्द जितना ही चौड़ा आपका प्रभा मंडल होगा उतनी आप में बट इट्स काइंड ऑफ अ शील्ड अराउंड यू यू नो ये आपका प्रभाव है दिस इज द प्रभाव ऑफ द गॉड सो टू से कि भाई यू नो आभा काफी है मतलब एवरी मैटर हैज ऑरिक फील्ड एवरी मैटर नो मैटर whether it is a living being or a non living being हर एक का एक अपना ऑरिक फील्ड होता है एवरीथिंग हैज अ फोटोन लाइट एमिटिंग आउट ऑफ इट और फोटोन लाइट इज मेजरेबल It is measurable by instruments, and by that measurement, आपको पता चलता है कि how big the aura is, or based on that, how strong that person or the place is. Bravo. Right? All right. Now, since we are concerned more about इसमें तो खैर ये I will of course rush through this later on, but I'm right now wanting to talk about human being. कि human being का aura कैसा होना चाहिए? Now, an aura of just एक बहुत स्वस्थ व्यक्ति होगा उसका aura होगा about 2.4 meter radius 2.4 meter on all four sides 2.4 meter radius female का होगा 2.2 meter radius जिनका anxiety level थोड़ा सा ज्यादा होगा या वायरल इंफेक्शन भी होगा देयर ओरा कैन फॉल टू 1.8 मीटर रेडियस इफ समबडी इज नॉट वेल और समबडी इज पासिंग थ्रू लिटिल टर्मोइल इन लाइफ और समथिंग लाइक दैट द ओरा 1.8 मीटर हो सकता है स्ट्रेस तो जियोपैथिक स्ट्रेस ना सेंसर्स लेने तब कोई भी प्लॉट ऊपर चालो तो यू नो द लाइंस हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल इट कैन बी डिफाइंड राख माप करी ना मैप ऊपर ले जा सके छे न्यूट्रलाइज कर सके छे एंड थिंग्स विल चेंज Because geopathic stress is the aggression that you live in. That is tough. So this is a very, very, very effective instrument. Very effective instrument which can measure several.